This is a real jungle safari. It is in Bangkok. ज़िंदगी में जंगलों में जाना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन ये जंगल का सीन, सभी जानवर ओपन, all the wildlife animals, these are all dangerous animal. This is a Bengal tiger. You are just seeing बंगाल टाइगर, them live. एक्सीलेंट सीन. कोई बाड़ा We are नहीं, just कोई 50 इसमें feet रुकावट नहीं. from हमारे them. साथ ये चल रहे हैं, चल के नीचे उतर रहा है. बहुत सुंदर सीन है. This is a feeding vehicle. Nobody is allowed even to open the window. We are taking all the video from inside our car. This is a safari world Bangkok, जंगल and सफारी this is the end of सबसे बेहतरीन a सीन. package trip. टाइगर, बंगाल टाइगर इतनी बड़ी संख्या में रेस्ट कर रहे हैं. This is really a memorable सामने से देख रहे हैं trip सड़क के because दूसरे किनारे पे. you are seeing all the animals. This is hippo, Daryai Ghoda. Just see the action, real action, which you won't see in any of the zoo, because zoo area is very limited. इतने सारे लॉइन बैठे हैं. This is a lion. देखिए ओपन में यहाँ से हम गुजर रहे हैं, जा रहे हैं. Number of lions, शायद ऐसा Taking सीन हमने rest. नहीं देखा था आज तक. because after taking food कार का दरवाजा अलाउड नहीं है. they have to take rest. जस्ट ऑल लाइफ, प्रकृति की सबसे सुंदर And we have finished our trip. और स्ट्रॉन्गेस्ट This is 5:30 क्रिएचर. p.m. in the evening. हिंदुस्तान में शेर का बच्चा बोलना बहुत अच्छा लगता है. खुले में शेर The देखे. safari trip package is chargeable of rupees 3500 बियर Indian rupees. It is all inclusive, all the shows, रोड के एक किनारे, दूसरे including किनारे guide कार. as well as the lunch is also being included. This is another dangerous बेहतरीन. wildlife animal, bear. Every animal have been given specific area, open area. See the देखिए boldness, हमसे 3 फुट दूरी पे brightness, जंगल confidence में of a एक bear, आदमी, just like भालू, बियर, दरवाजा हमारे से कुछ 10-12 फुट की दूरी पे है ये. Another a great creature of nature, crane, flamingo. ये देखिए हिरण छोटे छोटे. ये सारस क्रेन बोलते हैं. फ्लैमिंगो घंटों खड़ी रहती है, ऐसा लगता है Deer. जैसे पोज दे रही हो. See the beauty, nature beauty. A gang of deer, black panther is also in this open area. ज़ेब्रा, 2 फुट की दूरी पे ज़ेब्रा देखना, but nobody is allowed ओपन, कोई कवरेज नहीं. come nearer to them. It is punishable. You just have to see
inside the car. โอ้ยสวยๆเลยครับ एक कितने फुट 2 पास फुट खड़े की हैं दूरी ये? पे खड़े हैं। फ्लैमिंगो और आगे हाथी, पीछे एलिफेंट्स के झुंड, कितनी भरमार में खड़े हैं। राइनो, ओपन ये भी है, बहुत कहीं बड़ी कोई तादाद पब्लिक में नहीं, है। कहीं कोई कुछ नहीं। एक तरह से जंगल सफारी का रियल लुत्फ लेना हो तो ये गैंडे, जगह बेहतरीन जगह है। इतने सारे आप कहीं नहीं देख पाएंगे। अंदर जंगल के शो और बाहर जंगली जानवर, फर्स्ट प्रायोरिटी इन्हीं को रहती है। ये देखिए, वो ब्लैक बक है इधर, ब्लैक बक, सांबर, डियर, ये ब्लैक कलर वाला, ये काला हिरण है दिस इज ब्लैक डियर। जो सलमान खान ने मारा था। बेहतरीन, बहुत शानदार। आई होप यू लाइक आवर वीडियो। जंगल सफारी Thanks for watching. रियल मजा। Please रोड do के किनारे comments चलते हुए and दिखाई also दे। कुदरती subscribe our channel. We are giving you variety of Indian as well as the foreign destination. Thank you for watching our channel.